अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ आयशा शहबाज एंड वेलकम टू माय चैनल आयशा शबी लाइफस्टाइल। तो कैसे हैं आप लोग? होप के सब ठीक होंगे, मज़े में होंगे। अल्लाह ताला सबको अपनी फैमिलीज़ के साथ अपने हिफ्ज़ व अमान में रखें। तो आज हम जिस चीज़ पर बात करेंगे वो है जी वेट लॉस। एक बहुत ही ज़बरदस्त वेट लॉस टी बनाएंगे आज, जो कि 3 in 1 है। यानी कि वेट लॉस में हेल्प तो करेगी ही करेगी, साथ ही साथ सर्दी के असरात को भी ख़त्म करेगी। मीन्स नज़ला ज़ुकाम खांसी में भी बहुत इफ़ेक्टिव है। और इसके साथ तीसरा इसका जो काम है, हमारे अंदर एनर्जी भर देगी, चुस्ती और फुर्ती भर देगी। इतनी एनर्जेटिक ये टी है। तो मज़ा आ गया ख़वातीन के लिए भी और दूसरे लोगों के लिए भी जो कि बहुत ज़्यादा थकावट महसूस करते हैं या काम की ज़्यादती की वजह से काफ़ी थक जाते हैं, डिस्टर्ब रहते हैं, उनके लिए भी ये बेहतरीन टी है। तो आपके पेट की चर्बी को पिघलाएगी, इंचेस रिमूव करेगी और साथ ही साथ आपको बहुत ज़्यादा स्लिम डाउन करेगी, कमर को पतला करेगी और वेट लॉस में बहुत ही हेल्प करेगी। पूरा दिन आप इसे पीकर फ्रेश और एक्टिव महसूस करेंगे। तो ये ज़बरदस्त सी पावरफुल वेट लॉस टी जो कि एनर्जेटिक भी है, कैसे बनानी है चलिए सीखते हैं। तो इसके लिए आपने 3 कप ले लेने हैं पानी के और 3 कप पानी में आपने ऐड करना है एक छोटा टुकड़ा दालचीनी का, एक छोटा टुकड़ा आपने ऐड कर लेना है अदरक का। अदरक को छीलना नहीं है, जस्ट वॉश कर लें और एज इट इज़ ही डाल दीजिए। और आपने इसमें 1 टीस्पून ग्रीन टी ऐड करनी है, हाफ टी स्पून सौंफ ऐड करनी है और जनाब इसमें जाएंगे 1 से 2 लौंग, 1 से 2 छोटी इलायची और एक छोटा सा टुकड़ा गुड़ का। तो अब इन सब इंग्रेडिएंट्स को जो हम लोगों ने पानी लिया था 3 कप, इसमें ऐड कर देंगे। और इस पानी को हमने इतना बॉईल करना है कि बबल्स आने लग जाए। मींस जस्ट एक बॉईल आने तक हम लोग इसे पकाएंगे, बॉईल करेंगे और इससे ज़्यादा नहीं करना। चूल्हा बंद कर दें और इसको ढककर कुछ देर इसी तरह पड़ा रहने दें ताकि इन सब चीज़ों की गुड वैल्यूज़ जो हैं वो इस पानी में आ जाए। फिल्टर करके हम लोग इसे ऐड कर लेते हैं कप में। और इस टी को आप 2 से 3 बार दिन में पी सकते हैं, लेकिन मैं आपको सजेस्ट करूंगी कि आप शुरू में 1 कप से ही स्टार्ट लें। दिन में 1 कप पिएं। जब आपकी बॉडी इसको एक्सेप्ट करने लग जाए, मींस आपको ये सूट करने लग जाए, किसी किस्म का प्रॉब्लम ना हो, तो उसके बाद आप 2 से 3 कप दिन में पी सकते हैं। शुरू में आप 1 कप से ही शुरू कीजिए। अगर बच्चों को सर्दी है, कोई नज़ला ज़ुकाम या खांसी है, तो आप बच्चों को भी हाफ कप दे सकते हैं। बहुत ही बेहतरीन टी है और एनर्जेटिक है बहुत ज़्यादा और वेट लॉस में तो ज़बरदस्त तरीके से हेल्प करेगी। बेहतरीन आपको रिज़ल्ट मिलेंगे। और अगर आप चाहते हैं कि रिज़ल्ट जो हैं बहुत जल्द और भी ज़्यादा बेहतरीन मिले, तो साथ ही साथ आप थोड़ा सा वर्कआउट कीजिए और अपनी डाइट को भी थोड़ा कंट्रोल कीजिए, तो और जल्दी और बेहतरीन रिजल्ट्स आपको मिलेंगे। आज ही से इस्तेमाल कीजिए इस ज़बरदस्त पावरफुल एनर्जेटिक वेट लॉस टी को और आपको दिनों में बेहतरीन रिजल्ट्स मिलने वाले हैं इंशाल्लाह ताला। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा, ताकि हमारी गपशप का ये सिलसिला जारी रह सके और मैं आपके लिए लाती रहूं इंफॉर्मेटिव और एंटरटेनिंग वीडियो। तो अपना बहुत सारा ख्याल रखिए, मुझे अपनी दुआ में याद रखिएगा। मैं मिलूंगी आपको एक और नई वीडियो के साथ। टिल देन टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।